इसलिए आपको अपनी भोजन लेने की जो आदतें हैं उन्हें सही रखना चाहिए। और अगर हम भोजन लेने की सही आदतों के बारे में बात करें तो आपको ध्यान ये रखना है कि आप अपनी जो रात की आखिरी मेजर मील है, यानी जो रात का डिनर है, वो सोने के 3 घंटे पहले लें। इसके अलावा जो रात का स्नैक है वो सोने के 90 मिनट पहले लें, यानी कि 1.5 घंटे पहले लें। इसके अलावा आप खाना खाने के बाद 10 मिनट की हल्की वॉक कर सकते हैं, जिससे कि जो खाना है वो पेट में आराम से सेटल हो जाए। पर ध्यान आपको ये रखना है कि कभी भी आप तेज़ कदमों से खाना खाने के बाद कभी ना चलें। ब्रिस्क वॉक आपको नहीं करनी है।